लेडीज एंड जेंटलमैन, आपको पता है कि बारिश की वजह से जो मैच रुक गया था वो वापस शुरू होने वाला है, लेकिन लड़का ही जो यहाँ पे मोमेंट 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 बारिश रुक गई है। मोमेंट भाई बारिश रुक गई है, उठ बारिश रुक गई है। मोमिन भाई बारिश रुकी। वो देखे बाबर आजम आने लगे, वो देखे वो चिक्का मारने लगे। झूठ बोल रहे हो तुम लोग, झूठ बोल रहे हो। बारिश की वजह से मैच रुक गया। अगर ये मैच ना हुआ ना तो मैं इधर ही मैं अपनी जान नहीं दूंगा। 10 का मैच भी